तो दोस्तों क्या होगा अगर हम एक बुलेट प्रूफ ग्लास के ऊपर से एक ट्रक को क्रॉस करें? क्या वो ग्लास टूट जाएगा या फिर वो ग्लास सही सलामत रहेगा अपनी जगह पे? तो सबसे पहले तो हमने एक नॉर्मल ग्लास के ऊपर से ट्रक को क्रॉस करवाया, तो इस ट्रक ने उस ग्लास को एक सेकंड में ही तोड़ दिया। ये एक सिंपल ग्लास था। अभी बारी आती है हमारे बुलेट प्रूफ ग्लास। तो जैसे हमने इस ट्रक को बुलेट प्रूफ ग्लास के ऊपर से क्रॉस करवाया तो इस ग्लास को छोटे से नीचे से स्क्रैच आ गए। तब भी ये ग्लास पूरी तरह से नहीं टूटा। तो थोड़ी देर ऐसे ही रखने के बाद जैसे ही 30 सेकंड्स होते हैं ये ग्लास टूट जाता है। मतलब कि एक ट्रक के आगे बुलेट प्रूफ ग्लास भी नहीं टिक सकता।